ये सांप 18 माइल्स पर आवर के रफ्तार से मूव कर सकता है। ये बड़ा ही विचित्र सांपों में से एक है जो कि अपने चलने के तरीके के वजह से काफी फेमस है। जहरीला साइडवाइंडर स्नेक जो कि बहुत ही गर्म और सूखे डिजर्ट्स में पाए जाते हैं। इसके चलने का तरीका थोड़ा सा कैजुअल है और यही साइडवे स्टाइल इसे इसका नाम देती है। और इस एबिलिटी के वजह से ये दुनिया का सबसे तेज चलने वाला सांप है। ये तरीका सिर्फ रफ्तार में ही असरदार नहीं है बल्कि ये पोजीशन इसे गिरते रेत पर फिसलने से भी रोकता है। साइड वाइंडिंग में इसके सिर्फ 2 हिस्से इसे आगे बढ़ने में मदद करते हैं, इसकी पूंछ और इसका सर, जिसमें इसका सर इसकी बॉडी पे आगे की तरफ थ्रस्ट लगाता है और इसकी पूंछ पीछे से पुश करने का काम करती है और ये लूप चलता रहता है।